कितनी बार बोलूं बच्चों के लिए एक झूला खरीद के ले आओ। अगर नहीं खरीद सकते हो कम से कम बना तो सकते हो। अरे काजल, मेरे पास उतना पैसा नहीं है जो अपने बच्चों के लिए झूला खरीद सकूं। यार कभी सोचा भी नहीं था मेरी जिंदगी में कभी इस तरह से अकाल पड़ेगा। यार मैं इस तरह से कंगाल हो चुका हूँ जो अपने बच्चों को ढंग का कपड़ा तक नहीं खरीद कर दे सकता। चलो इस लकड़ी से ही अपने बच्चों को रहने के लिए कुछ व्यवस्था कर लेता हूँ। अपनी बीवी की ताने सुनने से तो अच्छा है कुछ बना ही लेता हूँ। हाय रे ऊपर वाले, ऐसा गरीबी किसी को ना दे जिस तरह से मैं झेल रहा हूँ। दोस्तों, एक गरीब पिता अपने बच्चे के लिए दिन रात मेहनत करता है। क्या आप इस गरीब पापा को एक लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब करेंगे? बस एक बटन ही तो दबाना है। चलो ये झूला बन गया। ये देखो काजल, अब तुम सारे बच्चों को एक साथ देखभाल कर सकते हो।